नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो गाइस, ये वाटर पंप कभी ख़राब नहीं होता और इसमें बहुत सारे धूल मिट्टी के कण चले जाते हैं, क्योंकि ये कूलर में रहता है और हम लोग पानी डालते हैं, साफ़ करते हैं, उसके अंदर मिट्टी वगैरह चली जाती है, तो इसलिए इसमें इसके अंदर का मोटर जाम हो जाता है। तो फ्रेंड, और आप जाते हैं दुकान पे नया वाटर पंप लेते हैं, जो कि बहुत महंगा पड़ता है। इसलिए फ्रेंड, हम आपको सिंपल सा बताएंगे कि ये वाटर पंप कैसे ठीक करना है। तो फ्रेंड, चलिए आप वीडियो को पूरा देखिए और ध्यान से देखिए कैसे वाटर पंप को हम ठीक कर रहे हैं। गाइस, अगर वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन कर दीजिए प्रेस, ताकि हमारे द्वारा भेजी गई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे।